हेलो फ्रेंड, आप लोग का पेट जोन में स्वागत है। आज मैं आप लोग के लिए लेके आया हूँ जर्मन शेफर्ड में एक मेल पपी है। ये ब्लैक एंड टन डार्क कलर में एक बेहतरीन क्वालिटी का पपी है। ये इसको आप देख सकते हैं। अभी पपी का एज थोड़ा सा कम है, अराउंड 28 डेज के आसपास है। और पपी का क्वालिटी देखेंगे, डार्क शेड देखेंगे कितना अच्छा है। बच्चा डबल कोट में होने वाला है। ये आपको जो मिलेगा, अब इसी क्वालिटी हाथ में उठा के दिखाता हूँ। देखिए कितनी बेहतरीन क्वालिटी में ये पपी है। बच्चा फुल्ली डार्क शेड में है। जिनको चाहिए वो एक बार कांटेक्ट ज़रूर करें बेहतरीन क्वालिटी का पपी लेने के लिए। थैंक यू।